الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا صدق الله العظيم ناظرین السلام علیکم. آج اس پروگرام میں ہم اس بات پہ گفتگو کریں گے کہ امت مسلمہ امت وسط کیسے ہے. سورہ بقرہ کی اس آیت میں یہ درج ہے کہ ہم نے تمہیں ایک درمیانی امت اعتدال والی امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ اور رسول تم پہ گواہ ہو. ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہ امت وسط سے کیا مراد ہے. امت وسط کے ساتھ ساتھ کئی جگہ یہ بھی ہمیں بتایا گیا کہ یہ درمیانی امت اس لیے ہے کہ اس کی ہر بات میں اعتدال پایا جاتا ہے. پوری دنیا افراط و تفریط کا شکار اور یہ ہمیشہ درمیان میں. آج میں دو تین مثالوں سے یہ بات عرض کروں گا کہ کس طرح سے امت مسلمہ امت اعتدال ہے اور کس طرح سے دین اسلام جو ہے وہ دین عدل و اعتدال ہے. اگر ہم انسانیت کی تاریخ کو ذرا غور سے دیکھیں اور خاص طور پہ وہ دور جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نہیں ہوئی تھی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت دنیا دو گروہوں میں بٹی ہوئی ہے. کچھ لوگ اپنے آپ کو روحانی لوگ کہتے تھے, کچھ لوگ اپنے آپ کو دنیا دار کہتے تھے. روحانی لوگ کون ہوتے تھے؟ یہ راہب ہوتے تھے جو رہبانیت پہ عمل کرتے تھے. رہبانیت کیا ہے؟ ترک دنیا. خیال یہ تھا کہ اگر دنیا کو ترک نہ کیا جائے تو اللہ نہیں ملتا. اگر دنیا سے بالکل تعلق توڑ نہ دیا جائے تو روحانیت نصیب نہیں ہوتی. چنانچہ لوگ راہب بن گئے, رہبانیت اختیار کر لی. رہبانیت یہ تھی کہ گھروں کو چھوڑ کے پہاڑوں کی کھوہ میں, غاروں میں, جنگلات میں, کہیں کسی پہاڑ کی چوٹی میں بالکل تنہائی میں انسان جا کے رہے اور وہاں اللہ اللہ کرے, پوجا پاٹ کرے, تپسیا کرے اور انسان سے اس کا کوئی تعلق نہ رہے اور یوں اس کو آہستہ آہستہ روحانیت نصیب ہونے لگتی تھی. اور پھر اس میں اہم بات یہ کہ چونکہ دنیا چھوڑ دی تو اب لباس کا معاملہ بھی مشکل, ننگ دھڑنگ رہنا پڑے گا اور سالوں نہانے کا سوال ہی پیدا نہیں, گندے اور تعلق کسی انسان سے نہیں, شادی کا تو کوئی تصور ہی نہیں اور عورت کو تو شیطان کا ایجنٹ تصور کیا گیا. یہ رہبانیت تھی. اس کے برعکس وہ لوگ جو کہتے تھے کہ ہمیں اس رہبانیت کی ضرورت نہیں ہے اور اس روحانیت کی ضرورت نہیں ہے وہ دنیا کے معاملات میں کھل کھیلتے تھے. دنیا کے معاملات میں کسی قسم کا اخلاق, کسی قسم کی قید, کسی قسم کی پابندی وہ برداشت کرنے کو تیار نہیں تھے. دنیا میں ان کی زندگی بالکل ایک حیوان کسی تھی کہ جس کو چاہو جتنا لوٹ لو, جس کو چاہو جتنا دھوکہ دے لو, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. تو یہ دو طبقے, ایک راہب طبقہ, روحانی طبقہ اور ایک دنیا دار طبقہ, آپ دیکھ لیجئے کہ دونوں میں ایکسٹریم ہے, انتہا پسندی ہے. اس نے دنیا بالکل چھوڑ دی, راہب نے ماں باپ کو چھوڑ دیا, اولاد کو چھوڑ دیا, بیوی بچوں کا کوئی تصور نہیں اور یہ شخص دنیا میں یوں غرق ہوا
कि बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गया, उसमें इंसान में और हैवान में कोई फर्क नहीं रहा। अब देखिए इस्लाम ने क्या तसव्वुर दिया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ला रहबानियत फिर इस्लाम, इस्लाम में रहबानियत नहीं है। तुम्हें तर्क दुनिया चाहिए थोड़ी देर के लिए, तन्हाई में अल्लाह से बातें करना चाहते हो तो ठीक है, 10 दिन के लिए एतकाफ कर लिया करो बस। चलो और ज्यादा करना चाहते हो, जिंदगी में एक मरतबे हज कर लो, उमरा कर लो, इससे ज्यादा तर्क दुनिया नहीं होगा। तुम्हें रूहानियत कहां मिलेगी, अल्लाह की मोहब्बत की तस्दीक कहां होगी, इस दुनिया के कारोबार के अंदर। फरमाया कि यह नफ्स अम्मारा है, तुम्हारे हैवानी तकाजे हैं। अच्छा, यह नफ्स लवामा है, यह तुम्हारे रूहानी तकाजे हैं। इन दोनों को ऐसे एतदाल के साथ जोड़ो कि नफ्स अम्मारा जो है वो नफ्स लवामा जमीर के ताबे हो जाए, इनमें दोनों में सुलह हो जाए, एक इत्मीनान की कैफियत बन जाए और नफ्स मुतमइन्ना वजूद में आ जाए। यह है रूहानियत के मेराज इस्लाम के अंदर। इसके लिए गार की खोह में जाने की जरूरत नहीं है, पहाड़ों की खोह में जाने की जरूरत नहीं है, गारों की गहराई में जाने की और जंगलात जाने की जरूरत नहीं है। ये घर पे होगा, ये दुकान पे होगा, ये दफ्तर में होगा, ये सेक्रेटेरिएट में और अदालत में बैठ के होगा। रूहानियत हासिल करना चाहते हो, इस्लाम ने जो तसव्वुर दिया है रूहानियत का वो इस कदर अजीम है और इन दोनों एक रहबानियत की और एक दुनियादारी की कैफियत के अहम दरमियान में ऐसी खूबसूरत चीज है कि इंसान देखने में दुनियादार लगता है लेकिन दरअसल वह एक रूहानी इंसान होता है। फरमाया कि वब्तगी फीमा आताकल्लाह अद्दारल आखिरा, ये जो अल्लाह ने तुम्हें इस दुनिया में दौलत दे रखी है, तुम्हें ताकत दे रखी है, कुवा दे रखे हैं, टैलेंट्स दे रखे हैं, औलाद दे रखी है, हवेलियां दे रखी, ये सारी नेमत दुनिया की जो है इनके जरिए से इनको यूटिलाइज करके दारे आखरत की तलाश करो, दुनिया के रास्ते से अल्लाह तक जा पहुंचो। लेकिन अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता जो है वो दुनिया से बाहर से कहीं नहीं जाता है, वो तरके दुनिया से कहीं नहीं हासिल होता है, वो दुनिया के अंदर रहते हुए इसी में से गुजरते हुए हासिल होगा। अल्लाह से मोहब्बत कैसे हासिल होगी, रसूलुल्लाह से मोहब्बत करना होगी। और इनको तुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, पूरी की पूरी जिंदगी उस ढब से उस रंग से गुजारनी पड़ेगी जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी है। अल्लाह से मोहब्बत करनी पड़ेगी, उसका लाजमी नतीजा इंसान से मोहब्बत है, मखलूकात से मोहब्बत है। मखलूक से मोहब्बत नहीं होगी तो अल्लाह की मोहब्बत की तस्दीक नहीं होगी। भाई कैसे हो सकता है कि आप मुझसे मोहब्बत करें और मेरे दोस्त से नफरत करें, मुझसे मोहब्बत करें और मेरी बनाई हुई चीजों की आप तोड़ फोड़ करें, कैसे हो सकता है? अल्लाह की मोहब्बत की तस्दीक तो उस वक्त होती है जबकि अल्लाह की बनाई हुई चीजों से भी आप प्यार करें। अब अल्लाह को जो महबूब तरीन हस्ती है वो रसूलुल्लाह की है, सबसे ज्यादा तो पहले वहां प्यार करें, उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद फिर सबसे ज्यादा प्यार जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुत्तबईन से, अहलुल्लाह से, औलिया अल्लाह से, मशायख से है। मुझे उसने कहा ना कि मुर्शिदा दीदार है बाहू लख करोड़ा हज्जा हूं, ऐसे नहीं कह दिया है। अपने शेख से प्यार जो है वो रूहानियत की बुनियाद है, उसका दिल जीतना जो है उसमें रूहानियत की मेराज है। और छोड़िए वालदेन से मोहब्बत, कभी वालदेन को प्यार की नजर से देख के देखें। हदीस में आता है जिसने वालिद को वालदा को प्यार की नजर से देखा उसको हज और उम्रे का सवाब मिल जाता है। अल्लाह अकबर, मामूली बात है ये। अपने किसी रूठे हुए दोस्त का कभी दिल जीत के देखें, वो शख्स जो आपकी शक्ल नहीं देखना चाहता, आप उसके सामने से गुजरते हैं वो मुंह फेर लेता है, कभी उसके सामने जाके उसके कंधे पे हाथ रख के कहें कि यार माफ कर दो। देखें कहां रूहानियत पहुंचती है आपकी। रिश्तेदार है आपका, वो आपसे रूठा हुआ है, कतरहमी हो चुकी है, आपकी बात सुनने को तैयार नहीं है, वो आपसे ज्यादती कर रहा है, आप उसको प्यार दे के देखें, पता चलेगा रूहानियत कहां जाती है आपकी, कहां पहुंचती है। आपका पड़ोसी है, उसकी कभी खबरगिरी करके देखें आप, वो बीमार है कभी उसके पास 10 मिनट बैठ के तो देखें।
बूढ़ा एक बुजुर्ग आपके घर के करीब रहता है, उसकी कोई खिदमत करने वाला नहीं है, कभी जाके उसके पांव दबा के तो देखें। आप महीनों भर बैठ के खलवत में अल्लाह अल्लाह करते रहें, उसको दो मिनट उसके पांव दबाएंगे, आपको रूहानियत के दर्जे ज्यादा नसीब हो जाएंगे, करके देखें। ये श्री फरमाया कि रूहानियत जो है वो इन द थिकनेस ऑफ लाइफ है, द थिकनेस ऑफ बैटल ऑफ लाइफ है, इसी दुकान पे बैठे हुए। दिल यारवल हथ कारवल, काम करते रहो, सौदा तोलते रहो, लेकिन दिल उसके साथ अटका रहे। जो भी करो अल्लाह की खातिर करो, यही सारी की सारी रूहानियत बन जाएगी। जो भी अमल करो इस नीयत से करो कि मुझे अपने आका को, अपने महबूब को राजी करना है। अब कोई चीज दुनिया का काम नहीं रहेगा, सब के सब काम दीन बन जाएंगे, सब के सब काम रूहानियत बन जाएंगे। ये तस्वुर है इस्लाम में रूहानियत का। अब देखिए एक तस्वुर रहबानियत का, जिसमें पूरी की पूरी दुनिया को छोड़ दिया बिल्कुल, साल साल नहाए नहीं, गंदे, करीब से कोई गुजरे तो बदबू आए। एक तस्वुर यह कि दुनिया के अंदर डूबे और बिल्कुल हैवानियत इख्तियार कर ली। इसके मुकाबले में इस्लाम ने जो तस्वुर दिया है वो बिल्कुल दरमियान के अंदर है, अदल और एतदाल। उसमें पता चल रहा है कि आप रहबानियत के तमाम मकामात आपको हासिल हो गए, वो मकामा जो रहबानियत में हासिल हुआ उससे भी ज्यादा हासिल हो गए, और दुनिया के अंदर भी अल्लाह ताला ने आपको वजाहत अता कर दी। यहां मैं एक और बात भी आपकी खिदमत में अर्ज करूं, इंसानी निजाम में इफरात और तफरीत की तो बेशुमार मिसालें हैं, लेकिन इस वक्त हम जिस बहुत बड़ी इफरात और तफरीत से गुजर रहे हैं, मैं कुछ वो मिसालें देना चाहता हूं। इंसानियत ने सरमायादाराना निजाम को देखा, सरमायादाराना निजाम, कैपिटलिस्टिक सिस्टम, इसकी दो बुनियादें हैं, एक हक़ मिल्कियत बेकैद ला महदूद, जो शख्स जितना चाहे उतनी प्रॉपर्टी का वो मालिक बन जाए, कोई उस पर एतराज नहीं होगा, कोई उससे नहीं पूछेगा कहां से लेके आए हो, क्यों है ये, क्या है ये, जागीर कहां से आई, ये कारखाने इतने कहां से आए, और इतनी जागीर और इतनी दौलत एक शख्स के पास हो तो उसके क्या नतायज निकल सकते हैं, वो कितना खतरनाक साबित हो सकता है सोसाइटी के लिए, कोई सोचने को तैयार नहीं होता। हर शख्स को हक है कि वो जितनी चाहे मिल्कियत हासिल कर ले, राइट ऑफ ओनिंग प्रॉपर्टी अनलिमिटेड, बेकैद हक मिल्कियत, ये पहली बुनियाद। दूसरी चीज है आजाद मईशत, लेसी फेयर इकोनॉमी, आप जिस तरह से चाहें कमा लें और जिस तरह से चाहें आप सर्व कर लें, ना तो इस बात पे पाबंदी है आप पे कि आप कैसे कमाते हैं, ना इस बात पे पाबंदी है कि आप कैसे खर्च करते हैं, भाई आपका पैसा आप जैसे चाहें खर्च करें, और जिसके साथ आप जो चाहें सौदा करें कि मैं इतने में काम करूंगा, इतने में काम लूंगा, ये करूं, आजाद मईशत। ये दो बुनियादें देखने में बड़ी खूबसूरत हैं, लेकिन इन दो बातों ने सरमायादाराना निजाम को शैतानी निजाम बना दिया, और दुनिया में बदतरीन किस्म का इस्तेहसाल, एक्सप्लॉयटेशन हमारे सामने आया। वो कैसे हुआ, ये बात हमारे अक्सर लोग कह तो देते हैं कि इस्तेहसाल इस्तेहसाल, वो पता नहीं होता कि इस्तेहसाल होता कैसे, इस्तेहसाल कैसे होता है। असल में दुनिया के अंदर आजाद मईशत के नाम से एक सरमायादार का एक गरीब के साथ अखाड़ा करा दिया जाता, जोड़ नहीं है बेचारे। एक तरफ सरमायादार है, वो अगर साल हा साल अपनी मिल ना खोले, बंद रखे, उसको कोई परवाह नहीं होती, वो काम ना करे, वो यहां जाके यूरोप में बैठ जाए, साल बैठा रहे, उसको कोई परवाह नहीं, काम करे, किसी और के हवाले कर दे, बंद कर दे, उसके पास इतनी दौलत जमा है कि उसको काम करने की जरूरत ही नहीं है, उसकी सारी जरूरतें पूरी होती रहेंगी। दूसरी तरफ बेचारा गरीब है, मजदूर है, किसान है, वो आज अगर वो काम नहीं करता है तो शाम को उसके बच्चे भूख से सोते हैं, वो खुद भूख से मरता है, उसके पास कपड़े नहीं है, लिबास नहीं है, रिहाइश नहीं है, वो तो रोजाना काम करने पर मजबूर है। अब सरमायादार जो है उसके साथ
सौदा करते हैं, हाँ भाई मेरी मिल में काम करो, इतने में काम करो। अब फर्ज कीजिए कि उसका हक 100 रुपए बनता है और वो 100 रुपए नहीं देना चाहता, अपने और सरमादार साथियों के साथ वो मिली भगत कर लेता है और 100 की बजाय वो कहता है मैं तो 50 दूंगा, 40 दूंगा। तो बेचारे मजदूर के पास और क्या रास्ता है कि वो आधी मजदूरी पे काम करे? अगर वो काम नहीं करता तो शाम को भूखों मरता है वो। यही होता है कि महंगाई से, गरीब की, मजदूर की गुर्बत से नाजायज फायदा उठा के ये सरमायादार, ये कारखानादार, ये जागीरदार जितनी मजदूरी चाहता है उतनी मजदूरी पे मजदूर से काम करवाता है। अब थोड़ा नुकसान नहीं करता उसका, उसका बेतहा 100 रुपये उसका हक बनता है तो 20 तक पे उससे काम ले लेता है, 20 पे काम करें। और जागीरदार तो किसानों से यूं काम कर लेते हैं, शाम को खाना खा लेना बस ठीक है, बच्चों के लिए खाना ले जाना, खाना बस रोटी पानी पे, रोटी कपड़े पे काम हो रहा है। और बाज लोग और बाज किसान, बाजधारी, वो पुश्त हा पुश्त जागीरदार के यहां काम करते हैं सिर्फ रोटी कपड़े पे। अब ये देखिए कि एक शख्स जिसका हक 100 रुपए है रोज का काम करने का, आप उसको सिर्फ 10 रुपए देते हैं या 20 रुपए देते हैं, तो आपने एक मजदूर से 80 रुपए यौमिया बचा लिए। और अगर आपके यहां 10,000 मजदूर काम करते हैं तो 10,000 को जरा 80 से जरब दीजिए और फिर देखिए कि आपने कितना पैसा नाजायज तौर पे इकट्ठा किया। नतीजा ये होता है कि चंद ही महीनों में एक ही एक और कारखाना आप खड़ा कर लेते हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि जी बड़े इंडस्ट्रियल जीनियस हैं आप, तो एक कारखाना पिछले साल कायम किया था, अभी उसी से इतनी आमदनी हुई कि एक कारखाना और खड़ा कर लिया आपने। ये इंडस्ट्रियल जीनियस होना नहीं है, ये शैतान होना है कि आपने मजदूर को उसका हक ही नहीं दिया है। उसका हक 100 रुपए बनता था, आपने उसको 10 रुपए पे 20 रुपए पे रखा दिया है और वो बेचारा गरीब भूखों तंग वो आपके यहां काम करने पे मजबूर है, दूसरे किसी कारखाने में जाता है, दूसरी किसी जागीर में जाता है, तो उससे भी आपने मिली भगत की हुई है, वो भी 20 रुपए से ज्यादा उसको नहीं देता। एक लंबा चक्कर है, मैं बहुत इख्तसार से बयान कर रहा हूं। नतीजा ये होता है कि गरीब गरीब तर हो जाता है और ये कारखानादार जो है ये दौलत जो है तमाम अवाम की समेटता चला जाता है। इसके दो भयानक नतायज निकलते हैं, एक तो अवाम उन्नास की कमर टूट जाती है और उसकी दौलत जो है वो बड़े सरमायादार के हाथ में आ जाती है। दूसरा इसका एक फनी तौर पर भयानक नतीजा ये निकलता है कि दरमियाना तबका, मिडिल क्लास, वो खत्म हो जाती है। छोटा सनतकार, छोटा जमींदार, वो खत्म हो जाती है और 12 करोड़ अवाम की जायदाद 22 खानदानों में सिमट के आ जाती है। और ये जब जैसे चाहते हैं वैसी मुल्क को चलाते हैं, उसके सारा उसका सिलसिला। ये एक सरमायादाराना निजाम है जिसकी लानत यूरोप में, अमेरिका में और उन मुल्कों में है जहां पे ये सरमायादाराना निजाम पूरी तौर पर नाफिज। अब क्या हुआ, लोगों में एक रद्देअमल पैदा हुआ इश्तराकियत की शक्ल में। बड़े बड़े मुफक्किरीन आए, उन्होंने कहा साहब के ये तो बड़े जुल्म की बात है और इस नया निजाम ले किया, एक बगावत कर दी गई सरमायादारा निजाम के खिलाफ। लेकिन इंसान जब सोचता है तो गुस्से के आलम में सोचता, बतौर रिएक्शन के, रद्देअमल के वो एक नया निजाम पेश करता। गुस्सा था हक मिल्कियत के खिलाफ, यह ना सोचा कि असल में हक मिल्कियत अगर महदूद होता तो शायद यह नुकसान ना होता। यह ना सोचा कि ये जो आजाद मईशत लेसे फेयर इकॉनमी है, इस पर अगर थोड़ी सी पाबंदियां होती तो शायद यह नतीजे ना निकलते। उठा के हक मिल्कियत को ही सिरे से खत्म कर दिया, आजाद मईशत को ही सिरे से खत्म कर दिया और इंसान इंसानियत के दर्जे से गिर के हैवानियत के दर्जे पे आ गया। और यहां फिर जो नुकसान हुआ वो ये कि जो दौलत अब 22 खानदानों में सिमट के आ गई थी, अब वो एक पार्टी के पंजे में आ गई। यार मुझे ये बताओ, पहले तो इनके पास सिर्फ दौलत थी और उन्होंने इतने जुल्म किए थे
एक्सप्लॉयटेशन की थी, अब तो इनके पास दौलत भी आ गई, इनके पास ताकत भी आ गई, पुलिस भी आ गई, फौज भी आ गई, अदालत और कानून भी सब कुछ आ गई, ये क्या फरिश्ते बन गए कि अब ये कोई खराबी नहीं करेंगे? दौलत बाईस खानदानों के बजाय एक पार्टी में आ गई, सारी कुव्वतें मुर्तकी इसके अंदर हो गई। तो ये बदतरीन किस्म का आमिराना निजाम बन गया, जो कि आजादी के नाम से और कौमियाने नेशनलाइजेशन के नाम से उठाया गया। और इसमें फिर एक खराबी पैदा हुई, वही खराबी जो कि सरमायेदारा निजाम में पैदा हुई थी, कि जो छोटा सनतकार है, जो दरमियाना तबका है, जो मिडिल क्लास है, जो छोटा जिम्मेदार है, दो दो तीन तीन एकड़ रखने वाला, वो पिसके रह गया था और दौलत निकल के सारी की सारी हाई अप्स में, बड़े बड़े सरमायादारों में, बड़े बड़े जागीरदारों में पहुंच गई। यहां फिर मुसीबत हुई, जो एक्सप्लॉयट करने वाले थे वो तो चंद खानदान थे, लेकिन जब सोशलिज्म आया तो उसने कहा भाई हक मिल्कियत सबका खत्म, जिसके पास 200 मुरब्बे है उसका हक मिल्कियत भी खत्म और जिसके पास 5 एकड़ है उसका भी खत्म। अब जमीन जिसके पास 5 एकड़ है और जिसने अपने घर के बाहर एक फुलवारी लगा रखी, उसने कहा यार मैं किसका इस्तेहसाल करता था कि मेरी जमीन तुम छीनने आए हो। एक कारखानेदार है, चलो उसका बड़ा कारखाना है, उसके यहाँ 10,000 मजदूर काम कर रहे हैं, वो उस तमाम मजदूरों को 100 रुपए की बजाय 80 रुपए देता है, इस्तेहसाल कर रहा है, लूट रहा है, चलो उसका कारखाना तुमने छीन लिया, कौमी मिल्कियत बना लिया, बड़ा अच्छा किया। लेकिन यार ये तो गरीब आदमी है, इसने अपने घर के अंदर ये खड्डी लगा रखी है, तुमने कहा नहीं ये खड्डी जो हम लेंगे ये भी। उसने कहा यार मैंने किसका हक मारा है, मैं तो मेरे घर में मेरी खड्डी है, मेरी बीवी काम करती है, मेरा बेटा काम करता है, मैं काम करता हूं, ये तो ना छीनो। आपने कहा नहीं हम ये भी छीनेंगे। इंसानी सोच है ना, इफरात और तफरीत हो गई ना, नतीजा ये निकला कि बहुत बड़ी तादाद में, करोड़ों की तादाद में वो लोग मारे गए जो छोटे सनतकार थे, छोटे काश्तकार थे, जिन्होंने अपने घर के बाहर छोटी छोटी फुलवारियां लगा रखी थी, उन्होंने मुकाबला किया कि हम जमीन नहीं देते, हम अपना छोटा सा कारखाना नहीं देते, उनको आपने मार दिया करोड़ों की तादाद। लेनिन ने 1.25 करोड़ के करीब इंसानों को कत्ल किया, स्टालिन ने 1.5 करोड़ के करीब इंसानों को कत्ल कर दिया, और यही लोग थे, छोटे सनतकार थे, छोटे जमींदार थे, जिन्होंने मुकाबला किया और मारे गए। नतीजा ये निकला कि जो खराबी सरमायेदार निजाम में थी वही की वही खराबी इश्तराकी निजाम में भी आ गई, और उससे बदतर होके, और सरमायेदार निजाम अपनी खराबियों के बावजूद अब भी चल तो रहा है, लेकिन इश्तराकी निजाम तो बेचारा 70 साल से ज्यादा वक्त ही नहीं निकाल सका, वो तो बिल्कुल ही उसकी खुदकुशी हो गई। अब इन दो एक्सट्रीम्स इंतहाओं के दरमियान इस्लाम को देखिए, इस्लाम हक मिल्कियत को तो मानता है लेकिन बेकैद हक मिल्कियत को नहीं मानता। सोचने का हक है रियासत को, हुकूमत को, कि इस शख्स के पास अगर 300 मुरब्बे है तो ये कहां से आई है और कैसे आई है और इसके पास ये रहनी चाहिए या इसका कोई बंदोबस्त किया जाए। हक मिल्कियत इस्लाम में बेकैद नहीं है। दूसरी बात, ये देखा जाएगा कि मिल्कियत का मस्तर और मंबा क्या है, जरिया क्या है। ये जागीर जो उसको मिली है किसी गद्दारी की वजह से नहीं मिली है, देखना पड़ेगा। ये सरमायेदारी जो उसने हासिल की है किसी एक्सप्लॉयटेशन के शक्ल में तो नहीं की है इसने, किसी बहुत बड़े जुल्म, किसी बहुत बड़े फ्रॉड के नतीजे में तो ये शख्स सरमायेदार नहीं बना है, ये देखना पड़ेगा। दूसरी बात, आजाद मईशत का जो तसव्वुर सरमायेदार निजाम में है इस्लाम में वो नहीं है। आप जैसे चाहें कमा लें, हर किस नहीं, कमाने के लिए आपको तरीके इख्तियार करने पड़ेंगे जो जायज होंगे। आपका पैसा आप जैसे चाहें खर्च कर लें, आपको बिल्कुल हक नहीं पहुंचता है, आपको वैसे ही खर्च करना पड़ेगा जैसे कि इस्लाम कहता है। आप उसको शराब में, जुए में, गुंडागर्दी में, चोरी में, अलल्लो तरल्लो में, अय्याशियों में आप सर्फ नहीं कर सकते हैं, आप इसराफ नहीं कर सकते हैं, तबजीर नहीं कर सकते हैं। तबजीर यह होती है किसी नाजायज जगह पर खर्च किया जाए, शराब पीना, शराब पीना ही हराम है। अब शराब पीने पर आप अगर 10 रुपए भी खर्च करेंगे तो हराम है। इसराफ क्या है? इसराफ यह है कि किसी ऐसी जगह पर खर्च किया जाए जो हलाल है, जरूरी है, जैसे मकान बनाना, मस्जिद बनाना, लेकिन वहां पे जरूरत से जायद खर्च कर दिया जाए हलाल चीज पे, ये इसराफ कहलाएगा।
दोनों को हराम करार दे दिया कि हलाल चीज में भी जरूरत से ज्यादा खर्च नहीं करेंगे आप, और हराम पे खर्च करना तो वैसे ही बिल्कुल हराम है। तो आजाद मईशत का तसव्वुर भी इस्लाम में ऐसा नहीं है। अब आप देख लीजिए कि इस्लाम इस एतबार से सरमायादाराना निज़ाम की नफी करता है, इश्तराकियत की नफी करता है, और बिल्कुल दोनों के दरमियान एक अदल और एतदाल का निज़ाम लेके आता है। बिल्कुल उसी तरह से जैसे कि इस्लाम जो है ना तो ला बेकैद जमहूरियत का कायल है जो मगरब की है, ना उस सुल्तानी निज़ाम को और मुलुकियत का जिसमें बादशाह जो गलती उससे नहीं होती, वो जो झक मारता चला जाए उसकी झक झक नहीं होती बल्कि वो अल्लाह का हुक्म होता है। तो एक्सट्रीम्स हैं, बादशाह जो भी करे वो दुरुस्त और अब अवाम जो कुछ करें वो दुरुस्त नहीं साहब, नहीं, इस्लाम बिल्कुल दरमियान में आता है। बादशाहियत मुलुकियत बिल्कुल नाजायज, और अवाम को भी कानून बनाने का कोई इख्तियार नहीं। इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, कानून तो बना बनाया अल्लाह ताला देंगे, हाँ उसकी इंटरप्रिटेशन, उसके आगे अमली तावील, उसकी तफसीर, उसको मजीद जो तकनीन जो आप करते हैं कानून बनाते हैं वो आप कर सकते हैं, महदूद होगी। ला महदूद जमहूरियत भी नहीं है, मुलुकियत भी नहीं, बिल्कुल दरमियान में होगा। इस एतबार से हम देखते हैं तो इस्लाम का निज़ाम जो है वो अदल व एतदाल का निज़ाम है। इट्स ऑलवेज इन बिटवीन द टू एक्सट्रीम्स। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।